हेलो दोस्तों, वेलकम टू द चैनल। हमने एक प्रोडक्ट ऑर्डर किया है। अगर आपका हेडफोन ख़राब हो जाता है, उसका प्लग एंड जैक ख़राब हो जाता है, तो उसे हम कैसे रिप्लेस कराते हैं। रिप्लेसमेंटेबल जैक अवेलेबल है। अगर आपका फ़ोन बहुत महंगा है, 300,000 के आसपास है, तो आप उसे एक हाई जैक पर्पज़ से ख़राब फेंक तो नहीं सकते हैं। तो आप उसके लिए बेहतरीन एक स्पेयर जैक ऑर्डर करें और उसे हम शोल्डर करके यूज कर सकते हैं। तो दिस इज़ द 3.5 mm 4 पोल हेडफोन। मीन्स जिस हेडफोन में माइक्रोफोन रहता है उसे हम 4 पोल बोलते हैं। जिसमें हेडफोन नहीं रहता है, माइक्रोफोन नहीं रहता, उसे 3 पोल बोलते हैं। ग्रेट शार्प डिजाइन। ये हम सोल्डरिंग वायर के हिसाब से इनसे सोल्डरिंग कर लेंगे। यहाँ पर हम जो अपनी हमारे लीड माइक्रोफोन की जो लीड रहेगी ना, उसे हम इसके अंदर टैप दबा के इधर क्लिप कर सकते हैं, जिससे कि वो खींचे नहीं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। ये आपको पड़ेगा अमेजोन से 299। अगर आप इसके विदाउट क्लिप लेंगे तो ये आपको 200 में भी मिल जाएगा। प्लग इन।